मार्केट में बहुत सारी दवाइयाँ अवेलेबल है खोखी यानी कफ को ठीक करने के लिए, लेकिन हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ज़्यादा रिसर्च करने के बाद 3 to 5 मेडिसिन जो कि 100% आपकी खोखी को ठीक कर देगी। क्योंकि मैंने बहुत सारे मरीजों को ये दवाइयाँ देकर चेक किया है, एग्जामिनेशन किया है और लोग ठीक हुए हैं। आप भी एक दफ़ा ये मेडिसिन ज़रूर आजमाइए। दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर कलीम, लेकिन दवा जानने से पहले एक सावधानी है कि ये दवा सिर्फ जानकारी के लिए है। ये दवा अपने डॉक्टर से संपर्क करके ज़रूर लें, क्योंकि आपको ये नुकसान भी कर सकती है। अब आइए मेडिसिन का नाम जानते हैं। नंबर 1 पे आती है टेबलेट ओमिसिड। नंबर 2 टेबलेट ओमिकार्टिल। नंबर 3 टेबलेट थियोफोल CLV। नंबर 4 टेबलेट मोन्टियाल। नंबर 5 टेबलेट लोजेंसेस। ये मेडिसिन किस तरह खानी है, कैसे इसका उपयोग करना है, अपने डॉक्टर से संपर्क करके ज़रूर लें। इंशाअल्लाह आपकी खोखी ठीक हो जाएगी 100%।